नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सभी। और टाटा मेगा एक्सेल जो कि स्टार्ट नहीं हो रहे, तो हम चलिए देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। तो हम सबसे पहले चाबी ऑन करके देखेंगे। इसका जो मीटर में लाइट है, चेक लाइट, वो आना चाहिए। तो आप अभी देख सकते हैं मीटर में लाइट, चेक लाइट आ रहा है, यानी कि इसका जो ECM जो आता है, मेन कंट्रोल यूनिट, वो मतलब वर्क कर रहा है, यानी कि इसका चेक लाइट आ रहा है। तो हम फ्यूज भी चेक करेंगे और फ्यूज अच्छी तरह चेक करेंगे, कोई कट गया नहीं कट गया। और अब हम चेक करेंगे इसका जो इंजन का जो कवर है, उसको खोल के देखेंगे। इसका वो इंजन में मतलब वायर या तो कट या रेल प्रेशर सेंसर का वायर चेक करेंगे। और जितने भी वायरिंग है उसको हम चेक करेंगे कपलर बाय कपलर, कि वायर को मतलब टूट जाता है कभी कभार, तो हम देखेंगे। और जो नीचे लगा हुआ है मीटरिंग यूनिट, उसको भी हम चेक करेंगे। वो फ्यूल का प्रेशर मतलब रिलीज करता है। अगर वहाँ भी वायर कटा रहता है तभी फ्यूल मतलब फिर भी गाड़ी स्टार्ट नहीं होता है। तो ये आप देख सकते हैं, ये जो कपलर है इसमें 12 वोल्ट का सप्लाई यहाँ पे आता है। आप देख सकते हैं, मल्टीमीटर पे चेक कर सकते हैं। तो आएगा, हम सबसे पहले चेक करेंगे स्कैनिंग से। तो आप देख सकते हैं अभी फ्यूल प्रेशर रेगुलेटर, यानी कि फ्यूल प्रेशर लो, मतलब फ्यूल से ही प्रॉब्लम है। फ्यूल प्रेशर लो बता रहा है। 2 कोड है, फ्यूल प्रेशर लो, और एक जो नीचे वाली है मास एयर फ्लो सेंसर। तो उसके एक सबसे पहले उसके बाद हम चेक करेंगे, एक बार क्लियर करके देखेंगे। और उसके बाद चेक करेंगे कि क्या दिक्कत है। तो फिनिश चेक इश्यू, और अब हम क्लियर करके देखेंगे। क्लियर तो यहाँ पे हो गया। उसके बाद फिर से एक बार स्टार्ट करके देखते हैं सेल्फ लगा के। तो फिर से वही कोड, फ्यूल प्रेशर लो, यानी कि इसका फ्यूल से ही प्रॉब्लम है। हम सबसे पहले चेक करेंगे इसका मैनुअल तरीके से चेक करेंगे। ये जो मीटरिंग यूनिट है, इस पाइप को हम खोलेंगे और चेक करेंगे इसका प्रेशर क्या है। और मतलब हम एक को करके चेक करेंगे, या तो फिर इसका फिल्टर मतलब पूरी तरह से जाम हो चुका जो लोग। तो आप देख सकते हैं, ये है इसका प्रेशर, फ्यूल तेल का प्रेशर ये है। वैसे हम देख सकते हैं। और अब हम चेक करेंगे इसका जो ये पाइप देखें, इसमें प्रेशर वो रिलीज किया। ये है इसका हाई परफॉर्मेंस फ़िल्टर, यानी कि 60,000 किलोमीटर चलने पे ये फ़िल्टर को चेंज किया जाता है। और ये है आपका वाटर सेपरेटर फ्यूल फिल्टर। और अब हम चेक करेंगे जो फ्यूल मोटर से होते हुए वाटर सेपरेटर तक आता है, उस पाइप को हम चेक करेंगे। तो अभी पाइप मैंने खोल लिया, और अब चाबी ऑन करके देखता हूँ। तो आप देख सकते हैं इसका प्रेशर ये है, यानी कि इसका प्रॉब्लम जो है वो फ्यूल मोटर में है। फ्यूल तो चल रहा है बट इसका प्रेशर कुछ भी नहीं है, जरस भी नहीं, यानी कि इसका प्रॉब्लम फ्यूल मोटर में ही है। तो हम मोटर को खोलेंगे और मोटर के ही मतलब चेंज करेंगे, मतलब रिपेयर करेंगे। तो आप देख सकते हैं ये मोटर है, इसको हम रिपेयर कर लेंगे इसका अच्छी तरह से, और उसके बाद चेक करेंगे। और उसके बाद गाड़ी स्टार्ट करके देखते हैं। या अधिकतर प्रॉब्लम तो फ्यूल से ही था, तो हो जाना चाहिए गाड़ी स्टार्ट। तो अभी फिटिंग कर लिया पूरी तरह से, और अब देखता हूँ। तो भाई साहब, एक बार में गाड़ी स्टार्ट हो गई, अब देख सकते हैं।